वालेकुम जी, रफीक और डोगर बोल रहे हैं जी। है माशाल्लाह जी, असी छोटा जिहा अपना घर तमीर कर रहे हैं। तो ये आपको चेक करवाते हैं। ये है जी, जो है ना, आपको नक्शा चेक करवाते हैं। बहुत मेहनत से मैंने बनाया। ये देखें जी, ये इसकी फ्रंट की लोकेशन है। ये हमने जो ऊपर वाले पोर्शन के लिए जो है ना, गराज मोटरसाइकिल का रखा है। ये साथ वाला 3.5 फुट का दरवाज़ा है। और ये जो गाड़ी के लिए गराज है, ये 9 फुट का गेट है। और 17 फुट ये देखिए, ये गराज है। ये 17 फुट इसकी लंबाई है और 9 फुट अंदर अंदर की चढ़ाई है। ये जी अभी तमीर हो रहा। तो ये एक पहला मेन बेडरूम है। ये यानी 9.5 फुट इसकी अंदर चढ़ाई है और 16.5 फुट जो है ना लंबाई है। ये बड़ा कमरा, ये इसका सीधा जो है ना गेट से दरवाजे की एंट्रेंस है। और ये जी इसका वाशरूम है, बाथ। इसकी 7-5 की फरमाइश है। ये वेंटिलेशन है, पैशो। अच्छा जी, ये दूसरा रूम है जी। ये 11-10 की जो है ना फरमाइश है। मैं आपको इसका जो नक्शा है ना, इसकी भी जो आपको तस्वीर पिक्चर सेंड करूँगा। और ये है जी इसका किचन। ये 7x7 की फरमाइश है। तो 3 मरले में ये हमने ये खुला है जी, साथ ही गेट के। यहाँ आप जो है ना ये कपड़े वगैरह भी धो सकते हैं और गाड़ी वगैरह भी वॉश कर सकते हैं, साथ ही गराज की। तो ये हमारा मेन नक्शा। तो कमेंट में बताएं कि आपको कैसा लगा। जब इंशाल्लाह पूरा घर तमीर होगा ना, पूरा घर कंप्लीट होगा, तो फिर हम आपको इसकी वीडियो बना कर देंगे। तो बताएं कि आपको ये 3 मरले का नक्शा कैसा लगा। थैंक यू वेरी मच।